मनोज मुंतशिर की एक वीडियो ने सोशल मीडिया पर हड़कंप मचा दिया है। मनोज मुंतशिर उस एक मिनट के वीडियो में बड़े बड़े मुगल राजाओं से लेकर राजनेताओं के खिलाफ बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं। मनोज का कहना है कि पिछले कई सदियों से हमने अपने इतिहास के जमी को लावारिस छोड़ दिया है। हम इस हद तक ब्रेन वॉश हो चुके हैं कि अब अचानक हमारे प्री प्राइमरी टेक्स्ट बुक में से गा से गणेश हटाकर गा से गधा लिख दिया गया है और इससे हमारे माथे पर बल भी नहीं पड़ रहा है। देश को गलत बातें बताई गई। हुमायूं, अकबर, बाबर, जहांगीर जैसे महिमंडित किए गए डकैतों के नाम पर सड़कों का नामकरण किया गया। पिछली कई सदियों से हमने अपने इतिहास की जमीनें लावारिस छोड़ रखी हैं। हम इस हद तक ब्रेन वॉश्ड हो गए कि अचानक हमारी प्री प्राइमरी टेक्स्ट बुक में गा से गणेश हटा के गा से गधा लिख दिया गया और हमारे माथे पर बल तक नहीं पड़ा। हमारे घर तक आने वाली सड़कों के नाम भी किसी अकबर, हुमायूं, जहांगीर जैसे ग्लोरिफाइड डकैत के नाम पर रख दिए गए और हम रिबन काटते हुए मौका परस्त नेताओं को देखकर तालियां बजा। मनोज मुंतशिर के इस बयान को 30,000 से ज्यादा रीट्वीट करने के बाद 10,000 के करीब लोगों ने इस पर कमेंट किया है, जिसमें बॉलीवुड से लेकर जानी मानी हस्तियां इस पर जमकर अपनी राय रख रही है। कुछ लोगों ने इसे सराहा है तो कुछ लोगों ने इसकी कड़ी निंदा की है। जैसे फिल्म डायरेक्टर अशोक पंडित ने लिखा है कि इन 70 सालों तक हमें कांग्रेस और कम्युनिस्ट ने गलत इतिहास पढ़ाया, झूठ बोल बोल कर टेररिस्टों को हीरो बनाया। ये काम वो आज भी कर रहे हैं। आज तक तालिबानियों के खिलाफ बात नहीं की, इनके हाथ खून से रंगे हैं। शुक्रिया। वही दूसरी तरफ कपिल मिश्रा ने लिखा है कि एक सच क्या बोल दिया मनोज मुंतशिर भाई ने, बॉलीवुड की पूरी जिहादी लॉबी बिलबिला उठी। मनोज भाई की बातों का, तथ्य का, उनके बोले सच का जब कोई जवाब नहीं है तो बस खेल लिया अभिमन्यु को। यहाँ हम आपको बता दें कि ये पहली बार नहीं है जहाँ मनोज मुंतशिर ने ऐसा विवादित बयान दिया है। इससे पहले उन्होंने शमी कपूर और उनके धर्म पत्नी को लेकर भी टिप्पणी की थी, जिसके बाद उन्हें इस बात के लिए माफी भी मांगनी पड़ी थी। अब देखना ये है कि मनोज मुंतशिर अपने बयान के बाद माफी मांगते हैं या अपना सरनेम बदलते हैं। ऐसे ही बॉलीवुड से जुड़ी अपडेट के लिए देखते रहिए मीडिया दरबार एंटरटेनमेंट। धन्यवाद।